क्या कर रहा है भाई? भाई तुझे पता नहीं है क्या कर रहा हूँ? मसाला चढ़ा रहा है भाई। फिर पहले अंधा था, अब आँख है, दिख गया मसाला चढ़ा रहा हूँ। जब मसाला चढ़ा रहा हूँ तो पूछ रही क्या जरूरत थी भैया? मैंने मतलब मजाक उड़ा रहे है ना? मजाक ना उड़ा रहा हूँ भाई, मैंने पूछा कि क्या कर रहा हूँ बस। तो क्या कर रहा हूँ दिख भी तो रहा है तुम्हें, क्या कर रहा हूँ? मसाला चढ़ा जरूरत ही क्या थी? हाँ देख गया आप, तो मैं कुछ बोल रहा हूँ भाई। सॉरी भाई, पूछ लिया था।